साथ डॉक्टर्स का एक बड़ा पैनल मौजूद है और सवाल जवाब का सिलसिला लगातार जारी है। डॉक्टर प्रमोद कुमार जुल्का हमारे साथ मौजूद हैं। जयप्रकाश एक दर्शक हैं, वो ट्विटर के जरिए सवाल पूछ रहे हैं डॉक्टर जुल्का कि आपका प्रोग्राम देख रहा हूं, मुझे 3 दिनों से हल्की खांसी और गले में खराश है, क्या मुझे भी कोरोना हो सकता है क्या? आमतौर पर तो ये बड़े नॉर्मल से लक्षण माने जाते थे, लोग चिंता नहीं करते थे, लेकिन आज का जो दौर है इसमें चिंता करनी पड़ रही है, क्या कहेंगे आप? नहीं, बिल्कुल चिंता ना करें और किसी भी डॉक्टर को, विशेषज्ञ को दिखा सकते हैं। और खांसी ज़ुकाम कईयों को होता है, चेंज ऑफ सीज़न में होता है, तो ये आम खांसी ज़ुकाम है, कोई डरने की बात नहीं है। और इसकी दवा ले लें और अपने किसी भी विशेषज्ञ को दिखा लें, किसी डॉक्टर को दिखा लें अपने आसपास। तो डरने की बात कब हो सकती है सर? जैसे इन्होंने कहा कि हल्की खांसी और गले में खराश है, अगर इसके साथ साथ फीवर भी हो तो डरने की बात है, सावधान हो जाना चाहिए? हाँ जी, अगर जैसा मैंने बताया कि अगर बुखार है, खांसी ज़ुकाम ज़्यादा है या नाक बह रहा है, तो वो लक्षण नहीं होता जनरली। इसमें सूखी खांसी होती है, तो सूखी खांसी, बुखार और थकावट होती है, तो उसमें हमें कुछ लक्षण मिलते हैं, लेकिन वो भी अगर दवा देने से ठीक हो जाए तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं है और कोई अस्पताल भागने की ज़रूरत नहीं है। अपने विशेषज्ञ को दिखा लें, अपने डॉक्टर को दिखाएं और अपना घर में आराम करें।